चलो भाई। ये वीडियो एंड तक देखो, मजा आएगा। नहीं पकड़ ली इसको मैं। दीदी बाहर भाई, अरे वो सब ऐसी छोड़, खांसी भैया किस किधर किस है? को अरे होती वही है? तो बता रही हूँ, भैया ने पता नहीं कौन सी बीड़ी पी ली और वो खास खास के पागल हो गया। इतना कौन खांसता है भाई? अबे यार।